सिविल अस्पताल सेंधवा की ओपीडी वर्तमान में पूर्ण रूप से बंद कर दी गई है। इसमें केवल सर्दी एवं खांसी के मरीजों का ही इलाज किया जा रहा है। अन्य रोगों के इलाज हेतु वार्डवार स्वास्थ्य कर्मियों की ड्यूटी लगाई गई है, जिसकी सूची संबंधित स्वास्थ्य कर्मी के मोबाइल नंबर के साथ जारी की गई है। अतः आम जनता से निवेदन है कि सर्दी खांसी के मरीजों को छोड़कर कोई भी मरीज सिविल अस्पताल सेंधवा में ना जाए। आप लोगों का इलाज स्वास्थ्य कर्मी के माध्यम से आपके गली मोहल्लों में ही किया जाएगा। आज्ञा से एसडीएम सेंधवा।